दोस्तों, एक गांव में एक प्यारी सी गाय रहती थी, लेकिन वह इतनी भूखी रहती कि दादी का सारा खाना अकेले ही खा जाती थी। एक दिन दादी नाराज हो गईं और गाय को डांट कर घर से भगा दिया। गाय उदास मन से घूमती हुई बाजार पहुंच गई। तभी उसकी नजर एक ट्रक पर पड़ी जो गर्मा-गर्म समोसों से भरा था। गाय की आंखें चमक उठीं और वह बिना सोचे समझे सारे समोसे खाने लगी। थोड़ी देर में उसका पेट इतना फूल गया कि वह हवा में उड़ने लगी। सब लोग हैरान रह गए। गाय हवा में तैर रही थी, लेकिन फिर अचानक वह रोने लगी, क्योंकि कोई उसकी उड़ती हुई वीडियो को लाइक ही नहीं कर रहा था।